हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज मैं लेके आया हूँ आपके लिए इलेक्ट्रोस्टैटिक का सेकंड वीडियो, जिसमें हम डिस्कस करेंगे कूलम्स लॉ से बारे में, कूलम्स लॉ के बारे में और उससे रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल्स। और कूलम्स लॉ से कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मैंने यहाँ पे मेंशन करूँगा आगे, तो जिस पे मैं बहुत सारे डिस्कशंस करने वाला हूँ जो बहुत इंपॉर्टेंट है 1 मार्क के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो कूलम्स लॉ स्टार्ट करते हैं, उससे पहले आप एक छोटा सा वीडियो देखिए, इसके बाद मैं इसको कंटिन्यू करता हूँ। स्टूडेंट्स, let's have a discussion on Coulomb's law. This fundamental law of electrical science is also referred as inverse square law. According to this law, if two charged bodies are kept at a certain distance, they will experience an attractive or repulsive force depending upon the nature of their charges. If the bodies are charged by similar electrical charge, they will repel each other. If the bodies are charged by opposite electrical charge, they will attract each other. Suppose one body is positively charged with plus Q1 and the other body is negatively charged with minus Q2. The force acting between them is attractive. Again, one body is positively charged with plus Q1 and other body is positively charged with plus Q2. The force acting between them is repulsive. Again, one body is negatively charged with minus Q1 and other body is negatively charged with minus Q2. The force acting between them is again repulsive. The force is a vector quantity, which means it has direction in addition to its magnitude. Here the force acts along the straight line, joining the centers of the charged bodies. Now, if you increase the charge Q1, keeping Q2 unchanged, the force is obviously increased. If you decrease the charge Q1, keeping Q2 unchanged, the force is obviously decreased. Similarly, if you increase the charge Q2, keeping Q1 unchanged, the force between them is again increased. If you decrease the charge Q2, keeping Q1 unchanged, the force is obviously decreased. According to Coulomb's law, force F between them is directly proportional to either Q1 or Q2, or in other words, F is proportional to the product of Q1 and Q2. Now, by keeping their charge fixed at Q1 and Q2, if we bring the charged bodies nearer to each other, the force between them increases. And if we take them away from each other, the force between them decreases. If the distance between their centers is r, it can be proved that force acting on them is inversely proportional to r square. It is also obvious that this force is not same for every medium. For example, if the bodies are kept in air, the force is different from the force while they are kept in water. Variation of force according to the medium is determined by a constant. Say this is K. Finally, students, जैसे कि आपने देखा, दो point charges थे, अगर उनका nature similar है, मतलब दोनों positive हैं, तो वो एक दूसरे को repel करते हैं। अगर दोनों का नेचर अपोजिट है, मतलब एक पॉजिटिव है और एक नेगेटिव है, तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। अब किसी चीज़ का अगर मूवमेंट हो रहा है, तो हमें पता है उस मूवमेंट के पीछे एक चीज़ रिस्पॉन्सिबल होती है, जिसको हम बोलते हैं फोर्स। तो स्टूडेंट्स, इस फोर्स को कैलकुलेट किया गया, तो इस फोर्स को कैलकुलेट करने के लिए जब हमने एक्सपेरिमेंट किया, तो हमने देखा ये फोर्स किस किस पर डिपेंड करता है। तो सबसे पहले हमने स्टूडेंट्स देखा कि जो फोर्स था वो डिपेंड किस किस पर कर रहा था। तो हमने जो देखा हुआ है कि फोर्स डिपेंड कर रहा था चार्जेस पे। स्टूडेंट्स, तो एफ इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू Q1 Q2। स्टूडेंट्स, ये हमने देखा। और फिर हमने देखा स्टूडेंट्स कि एफ जो था डिस्टेंस पे डिपेंड कर रहा था दो चार्जेस के बीच में, जो था एफ इज इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू 1/r². अब स्टूडेंट्स, ये दो इक्वेशन है हमारी, इक्वेशन नंबर 1 एंड इक्वेशन नंबर 2। अब आप देख रहे थे कि उसमें वीडियो में आपको बताया क्या कि अगर मैं इस चार्ज का मैग्नीट्यूड बढ़ा दूंगा तो फोर्स बढ़ जाएगा, और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फोर्स डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, मतलब Q1 बढ़ाऊंगा तो भी फोर्स बढ़ना है, Q2 बढ़ाऊंगा तो भी फोर्स बढ़ना है।
अगर मैंने दोनों को बढ़ा दिया तो भी फोर्स का मैग्नीट्यूड इंक्रीज होना, ये हमने एक्सपेरिमेंटली डिटरमाइन किया। दूसरी जो चीज़ हमने देखी कि एफ डिपेंड कर रहा था आर स्क्वायर के, तो वो कैसे डिपेंड कर रहा था स्टूडेंट्स, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल, जो आप यहाँ पे देख रहे हैं इन्वर्सली प्रोपोर्शनल डिपेंड कर रहा था। अब इसमें आपने देखा कि जैसे वो दो चार्जेस दूर जा रहे थे, मतलब उनके बीच का डिस्टेंस बढ़ रहा था, तो उनके बीच का फोर्स कम हो रहा था, और स्टूडेंट्स जैसे ही उनको हम पास लेके आते थे तो उनके बीच का डिस्टेंस कम हो रहा था, तो फोर्स का मैग्नीट्यूड बढ़ रहा था। तो इस तरीके से हमने कूलम्स लॉ में दो पॉइंट चार्जेस के बीच में जो फोर्स था उसको हमने कैलकुलेट किया इन द फॉर्म ऑफ मैग्नीट्यूड स्टूडेंट्स। अब इन दोनों इक्वेशन कंबाइन करेंगे तो फाइनल इक्वेशन बनेगी, वो इक्वेशन में आपको लिखेगा, अगर मैं दोनों इक्वेशन कंबाइन करूंगा तो एफ इज प्रोपोर्शनल टू क्यू वन क्यू टू अपॉन आर स्क्वायर स्टूडेंट्स। और हमको पता है जैसे ही प्रोपोर्शनलिटी का साइन हटता है तो कांस्टेंट आता है, और आपने देखा था कि वो कांस्टेंट जो है उसको हम यहाँ पे के से डिनोट करते हैं स्टूडेंट्स। स्टूडेंट्स को सी से भी डिनोट करते हैं कुछ ऑथर्स, बुक्स में यहाँ पे सी भी मिलता है, तो आपकी पे डिपेंड करता है, आप इसको सी से भी डिपेंड करते हो, कांस्टेंट को सी से भी डिनोट कर सकते हो और आप के से भी डिनोट कर सकते हो। तो ये फाइनली मैग्नीट्यूड आ गया स्टूडेंट्स फोर्स का, दैट इज एफ इक्वल टू के इंटू क्यू वन क्यू टू को नाजो। अब स्टूडेंट्स माइंड में स्ट्राइक करता है कि के क्या है, तो जैसे कि आपने वीडियो में देखा था कि दो पॉइंट चार्जेस एयर में थे तो फोर्स का कुछ अलग मैग्नीट्यूड होता है, और जब इन्हीं दो पॉइंट चार्जेस को मैंने वाटर में ले गया तो भी इसका मैग्नीट्यूड अलग होता है, मतलब मीडियम पे ये फोर्स डिपेंड करता है। स्टूडेंट्स हमने ग्रेविटेशनल फोर्स भी पढ़ा हुआ है, तो ग्रेविटेशनल फोर्स कभी भी मीडियम पे डिपेंड नहीं करता है, पर इलेक्ट्रोस्टैटिक में जो कूलम्स फोर्स है ये मीडियम पे डिपेंड करता है, मतलब ये जो कांस्टेंट हम यहाँ पे देख रहे हैं इस कांस्टेंट को प्रॉपर्टी होती है कि डिपेंड करता है मीडियम पे कि वो दो पॉइंट चार्जेस किस मीडियम में रखे। स्टूडेंट्स आगे हम मूव करते हैं, तो आप देखेंगे कि इसमें मैंने इसमें पूरा यहाँ पे लिखा हुआ है नोट्स के फॉर्म में कि कूलम्स लॉ की डेफिनेशन क्या है और ये डेरिवेशन। आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे सिंबल सी लिया हुआ, कांस्टेंट तुमने सी से डिनोट किया है, तो ये मैं आपको बोल चुका हूँ ये आप पे डिपेंड करता है, आप इसको सी पे फॉर्म सी लेना चाहते हैं या के लेना चाहते हैं, दोनों ही सही रहेगा, कोई भी गलत नहीं करेगा इसमें। तो कूलम्स लॉ का स्टेटमेंट क्या होता है स्टूडेंट्स, द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन बिटवीन टू स्टेशनरी पॉइंट चार्जेस। स्टूडेंट्स मैं आपको एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ यहाँ पे, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है स्टेशनरी पॉइंट चार्जेस, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स स्टेशनरी, क्योंकि कूलम्स लॉ की ये लिमिटेशन है, कूलम्स लॉ की ये लिमिटेशन है जो मैं डिस्कस करूँगा, कि कूलम्स लॉ तभी एप्लीकेबल है जब चार्जेस रेस्ट में होते हैं और हम उसको पॉइंट कंसिडर करके चलते हैं, पॉइंट ऑब्जेक्ट की तरह कंसिडर करके चलते हैं स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे लिखा हुआ है द फोर्स ऑफ अट्रैक्शन और रिपल्शन बिटवीन टू स्टेशनरी पॉइंट चार्जेस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू द प्रोडक्ट ऑफ चार्जेस एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू द स्क्वायर ऑफ द डिस्टेंस बिटवीन दैम। स्टूडेंट्स एक चीज और इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ कि जो फोर्स होगा ये फोर्स हमेशा स्टूडेंट्स कहाँ लगेगा, द फोर्स एक्टिंग अलोंग द लाइन ज्वाइनिंग द सेंटर ऑफ टू चार्जेस, मतलब अगर यहाँ पे ये दो चार्ज आपको दिख रहे हैं, ये दो चार्ज आपको यहाँ दिख रहे होंगे, तो ये सेंटर में लाइन है तो यही फोर्स की डायरेक्शन होगी। अब फोर्स की डायरेक्शन भी यहाँ पे दो चीज़ है, क्योंकि यहाँ पे Q1 Q2 पे फोर्स लगा रहा है तो Q2 भी Q1 पे फोर्स लगाएगा स्टूडेंट्स, Q1 Q2 पे फोर्स अप्लाई कर रहा है तो Q2 भी Q1 पे फोर्स अप्लाई करेगा। तो उसको लिखने का तरीका सिंपल हैगा, अगर मैं इसको वन मान के चल रहा हूँ और इसको टू मान के चल रहा हूँ, जैसे कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पे स्फीयर के अंदर Q1 रखा हुआ, Q1 और इस पर Q2, अगर मान लीजिए मेरे को टू पे दिखना है तो ये मैं बोलूँगा दिस इज फोर्स ऑन टू बाय वन, फोर्स ऑन टू बाय वन, और यहाँ पे ये फोर्स लगेगा एक और स्टूडेंट्स दैट इज फोर्स ऑन वन बाय टू, फोर्स ऑन वन बाय टू। स्टूडेंट्स यहाँ पे फिर से मैं बता रहा हूँ आपको कि ये जो फोर्स लग रहा है और ये हमेशा स्टूडेंट्स कहाँ लगेगा, दोनों सेंटर को जो लाइन ज्वाइन करेगा उसी डायरेक्शन में लगेगा स्टूडेंट्स। तो ये हो जाएगा फोर्स ऑन टू, क्योंकि टू पे लग रहा है और कौन लगा रहा है वन, फोर्स ऑन टू बाय वन, और इसी को जब मैं आगे लेके जाऊँगा तो ये हो जाएगा आपका
फोर्स ऑन वन बाई टू। ये वैक्टर फॉर्म में हम डिस्कस करेंगे, तो मैंने आपको छोटा सा हिंट दे दिया है कि जो फोर्स की डायरेक्शन होगी वो हमेशा कहाँ होगी, सेंटर के अलॉन्ग ही होगी, क्योंकि न्यूमेरिकल में ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स, क्योंकि जब हम न्यूमेरिकल डिस्कस करेंगे तो फोर्स की डायरेक्शन पता होगी, और फोर्स आप जानते हैं वैक्टर क्वान्टिटी है, तो उस वैक्टर क्वान्टिटी के अकॉर्डिंग, उस वैक्टर क्वान्टिटी के अकॉर्डिंग हमको वैक्टर्स के रूल्स अप्लाई करना रहेंगे स्टूडेंट्स। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि पहला स्टेटमेंट यहाँ पे एफ एस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल क्यू वन क्यू टू लिखा हुआ है, ये इसका पूरा मैथमेटिकल फॉर्म है स्टूडेंट्स। तो जब भी एग्जाम में कूलम्स लॉ आता है तो आपको इसी फॉर्म में करके आना है पूरा। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे के की एक वैल्यू होती है, अभी सिर्फ मैं के को ये मान के चल रहा हूँ कि अभी मेरे दोनों पॉइंट चार्जेस एयर में रखे हुए हैं, तो मैं पूरा भी डिस्कशन एयर पे करूँगा। इसके बाद हम जब इसको किसी अदर मीडियम में लेके आएंगे तो उसके लिए मैंने एक सेपरेट वीडियो रेडी किया है जिसमें हम परमिटिविटी का कॉन्सेप्ट डिस्कस करेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंट है स्टूडेंट्स। तो अभी हम ये मान के चलते हैं कि एयर में ही दोनों पॉइंट चार्जेस रखे हैं, तो जब भी एयर में रखेंगे स्टूडेंट्स तो ये कॉन्स्टेंट की वैल्यू के इक्वल टू होता है 1/4πε0 स्टूडेंट्स, 1/4πε0, ये आपको ध्यान रखना के की वैल्यू होगी 1/4πε0 जो कि आपको यहाँ पर दिख रही है। और इसको जब कैलकुलेट किया गया पूरा, तो इसको जब कैलकुलेट किया गया तो इसकी जो वैल्यू आती है स्टूडेंट दैट इज 9×10⁻⁹ स्टूडेंट्स, इसकी वैल्यू जो आएगी दैट इज 9×10⁻⁹ आएगी स्टूडेंट्स। तो जब भी मैं न्यूमेरिकल करूँगा तो वहाँ पे इस के की वैल्यू को हम डायरेक्ट पुट कर सकते हैं 9×10⁻⁹ न्यूमेरिकल्स के लिए। और जैसे ही मैं न्यूमेरिकल्स पर पहुँचता हूँ तो आप देखना कि न्यूमेरिकल अप्रोच क्या होनी चाहिए, क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल्स बहुत अच्छे आते हैं स्टूडेंट्स। अब इसमें एब्सोल्यूट नॉट क्या होता है, मैं इस पर डिस्कशन करता हूँ स्टूडेंट। एब्सोल्यूट नॉट जो होता है दैट इज परमिटिविटी, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस और वैक्यूम, या फिर आप एयर भी बोल सकते हैं, परमिटिविटी ऑफ फ्री स्पेस और वैक्यूम, क्योंकि मैंने आपको पहले ही बोला है कि हम मान के चल रहे हैं कि अभी दोनों पॉइंट चार्जेस कहाँ पे रखें, एयर में। और परमिटिविटी क्या होता है ये मेरे नेक्स्ट वीडियो में आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगी परमिटिविटी एक्चुअली में होता क्या है। तो स्टूडेंट्स कूलम्स लॉ के बारे में जो हमने डिस्कशन किया हुआ है, सबसे पहले कूलम्स लॉ का आपको फॉर्मूला क्लियर होना चाहिए कि एफ इक्वल टू के इंटू क्यू वन इंटू क्यू टू अपॉन आर स्क्वायर। आपको स्लाइड में सी दिख रहा है तो ये चॉइस आपकी कि आप इसको सी में भी डिनोट कर सकते हैं और के से भी डिनोट कर सकते हैं स्टूडेंट्स। अब दूसरी चीज़ स्टूडेंट्स कि यहाँ पे एब्सोल्यूट नॉट की भी एक वैल्यू है जो वहाँ पे स्लाइड पे आपको दिख रही है 8.85×10⁻², और साथ में उसमें आपको डायमेंशन और यूनिट्स आपको दिख रही है यहाँ पे दैट इज कूलम स्क्वायर न्यूटन पर मीटर स्क्वायर एब्सोल्यूट नॉट का। और आपको मैं एक टास्क दे रहा हूँ कि आपको एब्सोल्यूट नॉट का डायमेंशन फॉर्मूला कैलकुलेट करना है स्टूडेंट्स, आपको एब्सोल्यूट नॉट का डायमेंशन निकालना है, और आप मेरे कमेंट सेक्शन में इसको मेंशन कर सकते हैं स्टूडेंट्स। अब इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं कि कूलम्स लॉ में जब न्यूमेरिकल्स आएंगे तो वो किस तरीके से आते हैं स्टूडेंट्स। अब आप देख रहे हैं कि यहाँ पे मैंने डिस्कस किया है यूनिट ऑफ चार्ज को, कि चार्ज की यूनिट क्या होगी। आप देख रहे हैं फॉर्मूला लिखा हुआ है एफ इक्वल टू 1/4πε0 Q1 Q2 r² एब्सोल्यूट मतलब अभी दोनों पॉइंट चार्जेस एयर में हैं। जब भी एब्सोल्यूट दिखे आपको तो आप समझ जाना कि दोनों पॉइंट चार्जेस एयर में रखे हुए हैं। अब वन कूलम को डिफाइन करने का तरीका क्या होगा फोर्स के टर्म्स में, वन कूलम को हम कैसे डिफाइन करते हैं स्टूडेंट। तो हमने क्या करा हुआ है कि हमने फोर्स की वैल्यू ले ली है, हमने फोर्स की वैल्यू हमें फॉर्मूले में देख रहे हैं आप लोग, यहाँ फॉर्मूला आपको दिख रहा होगा तो इस फॉर्मूले में वैल्यूज पुट करना स्टार्ट करूँ स्टूडेंट। तो एक आप देख रहे हैं कि यहाँ पे जब मैं फॉर्मूला लिखूंगा यहाँ पे तो ये फॉर्मूले में यहाँ पे एफ की प्लेस में पुट कर रहा हूँ 9×10⁹ न्यूटन स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये के है और 1/4πε0 की वैल्यू आपको बता चाहूँ कितनी होती है 9×10⁹ होती है। अब आप देख रहे हैं कि मैंने Q1 Q2 को सिंपली क्या माना हुआ है वन कूलम माना हुआ है, Q1 Q2 इक्वल टू क्या आएगा वन कूलम के इक्वल है ठीक है स्टूडेंट्स। तो अगर मैं यहाँ पे ये आता ही है तो Q1 Q2 को मैं वन कूलम मतलब Q1 Q2 को वन कूलम आएगा तो Q1 Q2 को हम लोग इक्वल मान के चल रहे हैं दैट इज़ क्यू। तो Q1 Q2 इक्वल टू हमने क्यू माना हुआ है स्टूडेंट्स। अब Q1 Q2 को मैंने जब क्यू माना हुआ है तो मैं यहाँ पे क्या रख दूंगा क्यू स्क्वायर, क्योंकि यहाँ पे जब आप देख रहे हैं फॉर्मूले में Q1 इंटू Q2 है तो क्यू इंटू क्यू क्यू स्क्वायर, आर को वन मानेंगे स्टूडेंट्स तो ये आपका वन आ जाएगा, वन का स्क्वायर वन होता है। अब आप बोल सकते हैं 9×10⁹ ये पूरा कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि वन क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो ये हो जाएगा वन इक्वल टू क्यू स्क्वायर, और जैसे स्क्वायर हटाएंगे स्टूडेंट्स तो स्क्वायर हटता है तो क्या लग जाता है रूट, और रूट पे आएगा वन और साथ में क्या जाएगा प्लस माइनस, और यहाँ पे आपका चलेगा क्यू। तो यहाँ पे आपके पास क्यू की जो वैल्यू आएगी दैट इज
क्यू इक्वल टू प्लस माइनस वन। तो इस तरीके से ये जो प्लस माइनस वन आ रहा है मतलब क्यू जो है दैट इज वन कूलम, इसको हम वन कूलम बोलते हैं स्टूडेंट। अब वन कूलम की जो मैं डेफिनेशन आपको बता रहा हूँ तो यहाँ पे लिखा हुआ है वन कूलम ऑफ चार्ज इज दैट चार्ज व्हिच व्हेन प्लेस एट रेस्ट इन वैक्यूम एट अ डिस्टेंस ऑफ वन मीटर फ्रॉम एन इक्वल एंड सिमिलर स्टेशनरी चार्जेस रिपेल्ड एंड इज रिपेल्ड बाय इट विद अ फोर्स ऑफ 9×10⁻¹ न्यूटन। मतलब वो ये बोल रहा है कि वन कूलम जो होता है हम उसको बोलते हैं, उस चार्ज को बोलते हैं जब वो रेस्ट में होंगे और वैक्यूम में होंगे, वैक्यूम को हम यहाँ पे एयर भी कंसिडर कर सकते हैं, और उनके बीच का डिस्टेंस वन मीटर होगा, उनके बीच का डिस्टेंस वन मीटर होगा और उनका मैग्नीट्यूड सेम होगा स्टूडेंट्स, उनका मैग्नीट्यूड सेम होगा, या तो दोनों पॉजिटिव होंगे या तो दोनों नेगेटिव होंगे और वो एक दूसरे को रिपेल कर रहे होंगे विथ अ फोर्स ऑफ 9×10⁻¹ न्यूटन स्टूडेंट्स। तो ये आपको ध्यान रखना है विथ अ फोर्स ऑफ 9×10⁻¹ न्यूटन। तो सिंपल सी डेफिनेशन होती है वन कूलम की ये कि वन कूलम जब भी डिफाइन करने को आएगा तो दो चार्जेस जिनका मैग्नीट्यूड सेम रहेगा, उनके बीच का डिस्टेंस वन मीटर रहेगा और वो दोनों एयर में रहेंगे और रेस्ट में रहेंगे तो वो एक दूसरे को रिपेल करेंगे विद अ फोर्स ऑफ 9×10⁻¹ न्यूटन, इसको हम बोलते हैं वन कूलम। अब इसमें कुछ पॉइंट मैं डिस्कस कर रहा हूँ कूलम्स लॉ से रिलेटेड, ये वन मार्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे कि आप पहला पॉइंट देख रहे हैं कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स किस पे डिपेंड करता है, मीडियम पे। तो ये हम डिस्कस कर चुके हैं कि एयर में होगा तो फोर्स अलग होगा और किसी मान लीजिए वाटर में होता है तो वाटर में उसका फोर्स अलग होगा क्योंकि वो मीडियम पे डिपेंड करता है और उस मीडियम को डिटरमाइन करते हैं की वैल्यू से, जिसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे स्टूडेंट्स। सेकेंड यहाँ पे देख रहे हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस एक्शन रिएक्शन पेयर, न्यूटन्स का आपको थर्ड लॉ क्लियर होगा कि अगर एक बॉडी दूसरी बॉडी पे फोर्स लगा रही है तो दूसरी बॉडी भी फर्स्ट बॉडी पे फोर्स अप्लाई करती है। तो यहाँ पे जब मैंने डायग्राम दिखाया था आपको तो मैंने बताया था फोर्स ऑन 2/1 और वहाँ पे देखा था फोर्स ऑन 1/2। तो स्टूडेंट्स ये इंपॉर्टेंट है, इन्होंने बोला है कि इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स जो एक्शन और रिएक्शन के पेयर में होता है तो फोर्स एक्सर्टेड बाय वन चार्ज ऑन अदर इज इक्वल एंड अपोजिट टू द फोर्स एक्सर्टेड बाय अदर ऑन द फर्स्ट। ये बिल्कुल सही है स्टूडेंट्स, क्योंकि जब मैंने बात की थी फोर्स ऑन 1/2 इक्वल टू फोर्स ऑन 2/1 तो ये मैग्नीट्यूड तो सेम ही रहेगा क्योंकि दोनों का चार्ज जो था वो Q1 Q2 था। फोर्स सेम तभी होगा जब Q1 Q2 की वैल्यू सेम होगी, और मतलब Q1 और Q2 जो भी रहेगा इस फोर्स में, जो भी Q1 Q2 रहेगा और इस फोर्स में जो भी Q1 Q2 रहेगा वो सेम होना चाहिए और उनके बीच का डिस्टेंस चेंज नहीं होना चाहिए। तो दोनों फोर्स का मैग्नीट्यूड सेम होता है। ये न्यूमेरिकल में बहुत हेल्प करेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि हमें ट्रस्ट करना आना चाहिए। अगर मान लीजिए दो चार्जेस हैं और उनका जो भी मैग्नीट्यूड है और उनके बीच का जो भी डिस्टेंस है तो वो फोर्स हमेशा सिमिलर होगा। अगर ऐसे ही सेम चार्जेस रखे होंगे और उनके बीच का डिस्टेंस सेम रहेगा, मतलब Q1 Q2 सेम रहेंगे उसमें और R भी सेम रहेगा, तो मतलब ये दोनों फोर्स क्या रहेंगे, सेम रहेंगे। ये जब न्यूमेरिकल्स मैं बताऊंगा तो इस अप्रोच को मैं यूज़ करूंगा। तो अभी मतलब फोर्स क्योंकि डिपेंड ही कर रहा है Q1 Q2 और R पे और मीडियम पे डिपेंड कर रहा है तो न्यूमेरिकल में मीडियम चेंज आएगा तो वो हम समझ जाएंगे। पर जब भी एयर में बात होगी तो एयर में अगर मान लीजिए अगर फॉर एग्जाम्पल बात करता हूँ कि ये दो चार्जेस रखे हैं, एक Q1 Q2 यहाँ रखा हुआ है और एक Q1 Q2 यहाँ रखा हुआ है स्टूडेंट्स। अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि अगर इनके बीच में हमें फोर्स को इनके डिस्टेंस आ रहे हैं और इनके बीच में मैं निकालूंगा तो ये वाला फोर्स और ये वाला फोर्स हमेशा सेम होगा, मतलब ये जो भी फोर्स होगा यही फोर्स वही होगा, मतलब दोनों हमेशा सेम होगा। और अगर इस पे फोर्स अप्लाई कर रहा है और ये इस पे फोर्स अप्लाई कर रहा है तो देख रहे हैं आप कि Q1 Q2 चेंज नहीं हो रहा है, R चेंज नहीं हो रहा है, तो मतलब दोनों का फोर्स जो होगा मैग्नीट्यूड में इक्वल होगा बट डायरेक्शन में अपोजिट होगी, क्योंकि एक की डायरेक्शन यहाँ होगी तो एक की डायरेक्शन उसके जस्ट अपोजिट होगी। तो इस पॉइंट का मीनिंग यही है स्टूडेंट्स कि जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स एक्शन रिएक्शन पेयर है, एक बॉडी दूसरे पे लगाती है, दोनों का मैग्नीट्यूड सेम होता है पर डायरेक्शन अपोजिट होती है। थर्ड पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट क्योंकि ये डायरेक्ट एग्जाम में आता है और जो ट्रेंड है मैंने बताया था ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इंट्रोड्यूस हो रहे हैं तो ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। द फोर्स इज कंजर्वेटिव और कंजर्वेटिव फोर्स हमने इससे पहले भी पढ़ा हुआ है ग्रेविटेशन फोर्स कि ग्रेविटेशन फोर्स भी कंजर्वेटिव फोर्स होता है। कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है स्टूडेंट्स, जिसमें जो फोर्स है वो सिर्फ डिपेंड करता है इनिशियल एंड फाइनल पोजिशन पे, इनिशियल एंड फाइनल पोजीशन पे वो कभी भी पाथ पे डिपेंड नहीं करेगा।
तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कंजर्वेटिव फोर्स है जो सिर्फ इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट पे डिपेंड करता है, पाथ पे डिपेंड नहीं करता है। अब इसी तरीके से कोई ऑब्जेक्ट, कोई चार्ज अगर मान लीजिए सर्कल में मूव कर रहा है, तो सर्कल में जब वो मूव करेगा तो उसका इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट सेम होता है। तो मतलब ये जो भी वर्क डन यहाँ पे करेगा वो वर्क डन हमेशा जीरो होगा स्टूडेंट्स, वो वर्क डन हमेशा क्या होगा जीरो। तो यही लिखा हुआ है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्सेस कंजर्वेटिव, और जब भी कोई चार्ज, कोई मूविंग पॉइंट चार्ज अगर मूव कर रहा है किसी क्लोज सर्कुलर पाथ में, तो कूलम फोर्स हमेशा कितना वर्क डन करेगा, जीरो करेगा स्टूडेंट्स, क्योंकि इनिशियल पॉइंट और फाइनल पॉइंट सेम होगा। और लास्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट कि कूलम जो लॉ है वो किस पे एप्लीकेबल होता है, पॉइंट चार्जेस पे। ये हमेशा अगर डिस्ट्रीब्यूटेड है चार्जेस तो कूलम लॉस पे एप्लीकेबल नहीं होता। हम मान के चलते हैं कि कूलम्स लॉ हमेशा किस पे एप्लीकेबल होगा, पॉइंट चार्जेस में। अदरवाइज जो दूसरे होते हैं, जब यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड चार्जेस होते हैं तो उस पे उसके डायमेंशन अलग होने की वजह से हम कूलम्स लॉ उस पे अप्लाई नहीं कर पाते हैं। तो कूलम्स लॉ सिर्फ एप्लीकेबल होते हैं पॉइंट चार्ज पे स्टूडेंट्स। अब स्टूडेंट्स आगे मैं पढ़ता हूँ, तो आगे मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पे कि कुछ यहाँ पे मैं आपको बताना चाहता हूँ कुछ वेक्टर के कॉन्सेप्ट जो हम लोग फोर्स के, जब कूलम फोर्सेस न्यूमेरिकल्स के, तो वो आपको क्लियर होना चाहिए। जैसे कि हमने वेक्टर में सिंपल देखा है स्टूडेंट्स, अगर मान लीजिए ये एक बॉडी है, अगर मैं यहाँ पे बात करता हूँ ये एक बॉडी है स्टूडेंट्स, इस बॉडी पे एक फोर्स यहाँ लग रहा है 2 न्यूटन का और एक फोर्स यहाँ लग रहा है 6 न्यूटन का, इनका लाइन ऑफ एक्शन सेम ही एक ही लाइन पर लग रहा है। अब मुझसे कोई बोले कि इस पर नेट फोर्स निकालो, तो आप तुरंत क्या करते हैं, तुरंत आप स्ट्राइक कर लेते हैं, नेट फोर्स आप निकाल लेते हैं। डायरेक्ट आप क्या करते हैं नेट फोर्स निकालने के लिए, 6 में से 2 को माइनस कर देते हैं, तो आपका आंसर 4 आता है। अब 6 माइनस 2 का मतलब है कि आपने इसको पॉजिटिव माना है और इस वाली डायरेक्शन को आपने नेगेटिव माना है। स्टूडेंट्स मैं फिर अगेन रिपीट कर रहा हूँ, इस डायरेक्शन को आपने पॉजिटिव माना है, उस डायरेक्शन को आपने नेगेटिव माना है, तो इसलिए प्लस 6 लिया तो मैंने माइनस 2 लिया तो मेरा आंसर 4 न्यूटन, मतलब 4 न्यूटन जो नेट फोर्स है वो इस डायरेक्शन में आ रहा है। स्टूडेंट्स आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा, ये जो आ रहा है आपका 4 न्यूटन इस डायरेक्शन में आ रहा है स्टूडेंट्स। अब इसी को मैं थोड़ा अलग अप्रोच से बताता हूँ स्टूडेंट्स। अब आप देखेंगे कि यही है वो चीज़, और ये यहाँ पे 2 न्यूटन का फोर्स लग रहा है और यहाँ पे हमने 6 न्यूटन का फोर्स लगाया। अब आपको याद होगा कि हमने वेक्टर एडिशन में पैरेलोग्राम पढ़ा था, जहाँ पर रिजल्टेंट का मैंने एक फॉर्मूला बताया था आपको कि आर इक्वल टू होता है अंडर रूट ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर प्लस 2ab cos थीटा। अब स्टूडेंट्स ये थीटा जो होता था ये होता था a और b के बीच का एंगल। आप देखते हैं कि इससे भी आंसर क्या 4 आएगा, तो मैंने जब यहाँ पे कैलकुलेट करा स्टूडेंट्स, तो आप देखेंगे यहाँ पे इसको मैं मान लीजिए a मान लेता हूँ और इसको b मान लेता हूँ। ये चॉइस आपके स्टूडेंट्स, आप किसी को भी a और b मान सकते हैं। अब 6 का स्क्वायर कितना होगा स्टूडेंट्स, 36, 2 का स्क्वायर 4 और यहाँ पे जाएगा 2 × 6 और इंटू में आएगा 2 और साथ में आएगा cos 180 डिग्री। ये cos 180 डिग्री कैसे आ रहा है स्टूडेंट्स, cos 180 डिग्री कैसे आ रहा है ये देखिए आप, क्योंकि एक फोर्स यहाँ पे लग रहा है और एक फोर्स यहाँ पे लग रहा है, इनके बीच में एंगल कितना बन जाएगा, ये 180 डिग्री। और cos 180 वैल्यू स्टूडेंट्स क्या होती है, माइनस 1। जब आप इसको सिंप्लीफाई करेंगे स्टूडेंट्स, cos 180 होता है माइनस 1 स्टूडेंट्स, अगेन आई रिपीट, cos 180 होता है माइनस 1। तो जब इसको हम सॉल्व करेंगे स्टूडेंट्स, तो इसका आंसर जो आएगा रूट 16 आएगा, और रूट 16 का 16 का रूट कितना होता है 4, तो फाइनली आंसर वही आ रहा है। तो सर ये अप्रोच तो बहुत लंबी हो रही है आपका ये कहना होगा, पर स्टूडेंट्स इसी का मेन मैं यूज़ करूँगा न्यूमेरिकल्स में। मैं आपको यहाँ पे एक सिंपल सा कॉन्सेप्ट बताना चाह रहा हूँ कि आप ध्यान रखना, अगर आपको बाय चांस कभी न्यूमेरिकल में फोर्स सेम लाइन में मिल जाए, तो आप इनको अगर उनकी डायरेक्शन अपोजिट है तो डायरेक्ट आप माइनस कर सकते हैं। मान लीजिए ये F1 है और ये F2 है, तो आप इसका नेट फोर्स डायरेक्ट निकाल सकते हैं। किसी एक को आप पॉजिटिव मान लीजिए, अगर मैं इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मानता हूँ, इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मानता हूँ और इस डायरेक्शन को नेगेटिव मानता हूँ, तो मैं डायरेक्ट कर दूंगा F1 - F2। इसमें आप फ्री, आप F2 को भी पॉजिटिव ले सकते हैं स्टूडेंट्स, तो F2 - F1 हो जाएगा। फिर अगर स्टूडेंट्स दोनों फोर्स की डायरेक्शन, अगर स्टूडेंट्स दोनों फोर्स की डायरेक्शन सेम है, मान लीजिए F1 भी यहाँ लग रहा है और F2 भी यहाँ लग रहा है, तो हम इसको डायरेक्ट क्या कर सकते हैं, ऐड कर सकते हैं। मतलब नेट फोर्स हम कैसे निकालेंगे, F1 + F2 स्टूडेंट्स डायरेक्ट आप ऐड कर सकते हैं। स्टूडेंट्स अगर मान लीजिए कि किसी ट्राइंगल में मैं देख रहा हूँ कि एक जगह फोर्स की डायरेक्शन ये है
और एक जगह फोर्स की डायरेक्शन ये है। अब मैं इसको डायरेक्ट ऐड नहीं कर पाऊंगा स्टूडेंट्स, क्योंकि इनका लाइन ऑफ एक्शन सेम है और इनके बीच में कुछ एंगल हैगा, दैट इज थीटा। तो आपको न्यूमेरिकल में थीटा क्लियर होगा। अब इसमें हमको रिजल्टेंट फोर्स निकालना है, तो आपको मतलब नेट फोर्स निकालना है, तो आप डायरेक्ट फिर आर इक्वल टू मतलब एफ नेट, क्योंकि एफ नेट मतलब रिजल्टेंट, तो एफ नेट आप यूज़ कर सकते हैं अंडर रूट में एफ वन का स्क्वायर प्लस एफ टू का स्क्वायर प्लस टू एफ वन एफ टू, और साथ में क्या आएगा स्टूडेंट्स, कॉस थीटा आएगा आपका। तो ये आपको ध्यान रखना है स्टूडेंट्स, ये तभी आप अप्लाई करना। अगर एक ही लाइन में है, एक ही डायरेक्शन में, तो डायरेक्ट ऐड कर देना, तब आप इस फॉर्मूले पे मत जाइएगा, डायरेक्ट आंसर आएगा आपका, सही आएगा, बिल्कुल गलत नहीं हुआ। और अगर दोनों की डायरेक्शन अपोजिट है, तो आप एक ही लाइन ऑफ एक्शन है तो आप माइनस कर सकते हैं डायरेक्ट, पर जब भी ऐसी सिचुएशन आए तो आपको फिर पैरेलोग्राम वाला रिजल्टेंट का फॉर्मूला यूज़ करना आना चाहिए स्टूडेंट्स। तो इसी पे बेस मैंने कुछ न्यूमेरिकल्स यहाँ पे इंट्रोड्यूस किए, तो इसको हम डिस्कस करते हैं स्टूडेंट्स। आई थिंक ये आपको क्लियर हो गया होगा, तो मैं इसमें न्यूमेरिकल आपको बताता हूँ। ये देख रहे हैं आप, जैसे कि यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे एक मैंने सिंपल सा न्यूमेरिकल लिया हुआ है, जिसमें लिखा हुआ है थ्री इक्वल चार्जेस। थ्री इक्वल चार्जेस आर प्लेस्ड ऑन द वर्टाइसेस ऑफ एन इक्विलेटरल ट्रायंगल ऑफ साइड ए, मतलब तीन इक्वल चार्जेस हैं जो इक्विलेटरल ट्रायंगल के वर्टाइसेस पे हैं। अब उसकी साइड जो दी है ए दी हुई है, इक्विलेटरल ट्रायंगल स्टूडेंट्स आपको क्लियर होगा, इक्विलेटरल ट्रायंगल में अंदर के तीनों एंगल 60 डिग्री होते हैं। फिर इन्होंने बोला है व्हाट इज द रिजल्टेंट फोर्स ऑन एनी वन चार्ज ड्यू टू अदर टू, मतलब किसी एक पे आपको, किसी एक चार्ज पे बाकी दो चार्ज के कारण आपको रिजल्टेंट फोर्स निकालना है। अब स्टूडेंट्स इसमें यही चीज़ है, जैसे मैंने आपको ट्रायंगल एग्जांपल दिया था, तो अब इसका मैं एक फिगर आपको फिर से बता रहा हूँ कैसे चीज़ से सॉल्व होगा न्यूमेरिकल। अब आप देखिए इसको कैसे हम लोग इसको सॉल्व करने जा रहे हैं स्टूडेंट्स। तो स्टूडेंट्स ये मान लीजिए कि यहाँ पे ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है स्टूडेंट्स, ये चार्ज क्यू मान लिया हमने जो उसने दिया हुआ है क्यू, एक मिनट स्टूडेंट्स, ये हमारा ट्रायंगल है, ये क्यू चार्ज है, ये भी क्यू चार्ज है और यहाँ पे भी क्यू चार्ज रखा है स्टूडेंट। अब अगर मान लीजिए मैं इस पे रिजल्टेंट फोर्स निकालूँ, इस वाले चार्ज पे रिजल्टेंट फोर्स निकालो, तो इस पे एक ये फोर्स लगाएगा और एक ये फोर्स लगाएगा। तो ये जब इस पे, तो दोनों का नेचर पहले देखेंगे, दोनों कैसे हैं, पॉजिटिव और पॉजिटिव पॉजिटिव रिपेल करेंगे, तो इनका देखेंगे ये लाइन ऑफ एक्शन है, तो इसी लाइन ऑफ एक्शन पे हम एक लाइन ड्रॉ कर देंगे, तो ये आ जाएगा इसके कारण इस पे फोर्स, इसको मैं नाम देता हूँ एफ वन। अब ये भी पॉजिटिव और ये भी पॉजिटिव, तो ये भी इस पे क्या लगाएगा फोर्स स्टूडेंट, तो ये भी लाइन ऑफ एक्शन का यही रहेगा, तो ये इस पे फोर्स लगाएगा, दैट इज एफ टू। ये आपको आई थिंक क्लियर हो गया होगा। अब हमें बस इनके बीच में ये तो थीटा एंगल पता होना चाहिए और F1 और F2 का मैग्नीट्यूड। अब आप बताइए उसे साइड A बोली थी, तो ये साइड A हो गई और ये साइड A हो गई और ये साइड A हो गई स्टूडेंट्स। अब आप देख सकते हैं कि ये F1 को मैं कैसे कैलकुलेट करूंगा स्टूडेंट्स। F1 का जो फॉर्मूला होता है दैट इज K, ये हमें कूलम्स लॉ का फॉर्मूला पता है K, क्योंकि एयर में है तो K मान के चल रहा हूँ मैं। क्यू वन की जगह मैं क्यू रख दूंगा स्टूडेंट्स, और फिर क्यू टू की जगह ये वाला क्यू वन हो गया, क्योंकि मैं F1 निकाल रहा हूँ स्टूडेंट्स, F1 इन दोनों के बीच में, इसके और इसके बीच में, तो जब मैं देखूंगा तो Q into Q होगा स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप देख रहे हैं, और अपॉन में आ जाएगा साइड, इनके बीच में देखिए इनके बीच का डिस्टेंस कितना A, तो ये हो जाएगा A का स्क्वायर। तो F1 जो होगा आपका स्टूडेंट्स, F1 आपका हो जाएगा K into Q स्क्वायर और अपॉन में आ जाएगा A स्क्वायर। अब आप मुझे बताइए स्टूडेंट्स, ये तो F1 आ गया, ठीक है क्लियर हो गया हमको, F1 हमने निकाल लिया है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर मैं F2 की बात करूं तो F2 में आप देखिए, अब आपको यहां थोड़ा ध्यान लगाना है, F2 क्या इस वाले चार्ज और इस वाले चार्ज के बीच का फोर्स है, और दोनों पॉजिटिव हैं और इनके बीच का डिस्टेंस भी a है, तो कितने लोगों को ये चीज़ क्लियर हो गई है स्टूडेंट्स, ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी कि F2 भी आपका यही होगा जो F1 है, क्योंकि उसमें ना दोनों चार्ज उसी मीडियम में एयर में है, दोनों का मैग्नीट्यूड Q है और दोनों के बीच का डिस्टेंस A है। यही मैं आपको पहले बता रहा था इससे थोड़ी देर पहले कि ये चीज़ आपको क्लियर होनी चाहिए, मतलब F2 और F1 सेम है। अब ये एंगल निकालना कोई डिफिकल्ट टास्क नहीं है, क्योंकि हमें पता है स्टूडेंट्स ये एंगल कैसे निकालेंगे, अब दिखाता हूँ मैं आपको स्टूडेंट्स, आप देखिए इसको। तो मैं फिर से एक बार डायग्राम ड्रॉ कर रहा हूँ, ये है आपका और ये लाइन ऑफ एक्शन थी और एक लाइन ऑफ एक्शन ये थी स्टूडेंट्स, आप मतलब ये आपका F1 था और ये आपका F2 था। ये एंगल जो था स्टूडेंट 60 डिग्री था, आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा, ये 60 डिग्री था।
अब क्या ये वर्टिकली अपोजिट एंगल है स्टूडेंट्स? ये वर्टिकली अपोजिट है तो ये एंगल कितना होगा स्टूडेंट? 60 डिग्री ही होगा। आप देखिए यहाँ पर ये एंगल 60 डिग्री ही होने वाला है, ये एंगल 60 डिग्री होगा क्योंकि वर्टिकली अपोजिट एंगल की प्रॉपर्टी। तो आपको थीटा मिल गया, तो थीटा आपका कितना हो गया स्टूडेंट? 60 डिग्री हो गया। अब हम फॉर्मूला कौन सा अप्लाई कर देंगे? अंडर रूट में F1 का स्क्वायर प्लस F2 का स्क्वायर प्लस 2F1 F2 कॉस थीटा। ये फॉर्मूला अप्लाई कर देंगे, यहाँ पे F1 F2 की वैल्यू पुट कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, जो कि आपको मैंने सॉल्यूशन प्रोवाइड किया है तो आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सॉल्यूशन प्रोवाइडेड है, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो जाएगी। अब इसमें आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा ये आंसर कैसे आएगा, तो आप इसको सॉल्व करिएगा, आपको चीज़ क्लियर हो जाएगी। एग्जाम्पल 2 आप खुद से करिएगा, और NCERT के कुछ क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ जो आपको ट्राई करना है, जो आपसे बन जाएंगे आज के लेक्चर के बाद। NCERT का आपको एक्सरसाइज का 1.1 करना है एंड 1.2 करना है स्टूडेंट्स। ये आप ट्राई करिएगा तो आपसे कूलम्स लॉ बनना स्टार्ट हो जाएगा। फिर इसके बाद जो मेरी नेक्स्ट वीडियो होगा उसमें मैं आपको रिलेटिव परमिटिविटी परमिटिविटी का कॉन्सेप्ट एक्सप्लेन करूँगा, और साथ में प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन क्लियर करूँगा स्टूडेंट्स। तो आई थिंक ये आपको क्लियर हुआ होगा, इसको आज आप बहुत अच्छे से करिएगा और इन्हीं की न्यूमेरिकल्स की प्रैक्टिस करना, तो ये आपसे बनना स्टार्ट हो जाएगा। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।